सो है गाइस, वेलकम टू स्ट्रेटेजित। तो एसएससी सीजीएल आने वाला है। एसएससी सीजीएल जो प्री का रिजल्ट वो भी आ चुका है। एंड जिनका भी जो टाइपिंग टेस्ट, जिन्हें जो डर लगता है कि उन्हें टाइपिंग होगा कि नहीं उनसे, मैं एक्चुअली बैंकिंग एस्पिरेंट हूँ। एंड एसएससी मैंने नहीं दिया था। एंड एसएससी मैंने 2 साल एक्चुअली मैंने फॉर्म फिलअप किया है, लेकिन अभी तक नहीं दिया है एसएससी सीजीएल। इस वक्त ज़्यादा थोड़ा वैकेंसी है एंड आपका सिलेक्शन होने का चांसेस है। जिनका भी प्री क्लियर हुआ है, टाइपिंग टेस्ट अभी से ही शुरू कर दीजिए। एंड आईबीपीएस पीओ जो बैंकिंग होता है, एसबीआई पीओ होता है, जो उनका जो मेंस है, मेंस में डिस्क्रिप्टिव आता है। एंड जो उसी वक्त आपको टाइपिंग करना पड़ता है। मैं आपको ये जो मैंने जो प्रैक्टिस किया था आईबीपीएस पीओ के टाइम, ये एक साइट होता है, बहुत सारा साइट होता है, मैं डिस्क्रिप्शन में ऐड कर दूंगा ये जो लिंक होता है। एंड मेरा भी इतना कोई फास्ट नहीं है, मैं आपको दिखाना चाहता हूँ कि कितना जो स्पीड है मेरा। एंड आप किस तरह से आपका जो इम्प्रूव कर सकते हैं जो स्पीड टेस्ट है। लेट्स स्टार्ट इट। एंड मैं आपको ये जो स्क्रीन रिकॉर्डिंग है, मैं आपको ये दिखाऊंगा कि मैं कैसे टाइपिंग करता हूँ। ओके, ये टाइमिंग, ये देखिए टाइम है, ये 1 मिनट दिया है। एंड आप अगर नीचे स्क्रॉल करेंगे तो आप ये टाइम चेंज कर सकते हैं, या आप सिलेक्शन भी कर सकते हैं। ये सिर्फ बहुत सारा सिलेक्शन है। ओके, तो आप यह सिलेक्शन भी कर सकते हैं। लेट्स स्टार्ट इट। तो देखते हैं कि मेरा क्या स्पीड होता है। ओके, एंड मैं ये कीबोर्ड यूज़ कर रहा हूँ। ओके, ओके। ये रहा मेरा स्कोर। मेरा स्पीड है 34 वर्ड पर मिनट एंड मेरा एक्यूरेसी 96.5 रहा। एक्चुअली मेरा इंग्लिश थोड़ा मतलब मॉडरेट टाइप के है। एंड ये देखिए, करेक्ट एंट्रीज 164, इनकरेक्ट एंट्रीज 6, मैंने 6 गलत किया है। एंड जो वोकैब थोड़ा इधर उधर है, तो मुझे देख के टाइप करना पड़ता है। मैं आपको एक सजेशन दूंगा कि आप पहले ये वर्ड पढ़ लीजिए। मतलब देखिए, ये टेम्परेचर लिखा हुआ है, टेम्परेचर रूम हु, मतलब ये पढ़ लीजिए, देन आप टाइप करिए। ओके, अगर आपका वोकैब स्ट्रांग है, देन आप सिर्फ टाइपिंग जो कीबोर्ड है उसे देख कर ही आप टाइप कर सकते हैं। एंड इस तरह से आप टाइप करेंगे तो आपका स्पीड टेस्ट बहुत ही स्पीड होगा। ओके, बहुत ही ज़्यादा हो जाएगा। एंड मेरा अभी रॉ स्पीड है 34 वर्ड पर मिनट। एंड ओके, कि कंप्लीट वर्ड्स मैंने 24 कंप्लीट किया है। एंड मुझे लगता है कि जो एसएससी सीजीएल में है 15 मिनट्स में आई थिंक 22,000 वर्ड आपको लिखना पड़ेगा। की इम्प्रेशन वर्ड नहीं, की इम्प्रेशन लिखना पड़ेगा। मतलब ये जो पंक्चुएशन भी याद होगा मुझे लगता है। मैं और एक वीडियो लाऊंगा स्पीड टेस्ट के ऊपर। ये सिर्फ मैं आपको दिखा रहा था कि ये एक साइट होता है, आप बहुत सारे साइट सर्च कर सकते हैं गूगल क्रोम में, आप जो भी ब्राउज़र यूज़ करते हैं। आप ये सर्च करके अपना जो स्पीड टेस्ट अभी से ही शुरू कर दीजिए प्रैक्टिस करना। ऑल द बेस्ट गाइस, जिनका भी एसएससी प्रीलिम्स क्लियर हुआ है एंड मेंस के लिए अभी से भी प्रिपेयर हो जाइए, एंड स्पीड टेस्ट के लिए। ऑल द बेस्ट गाइस, दिस इज़ फॉर टुडे गाइस, थैंक यू। एंड अगर वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कर देना। एंड मैं ये कोई एडिटिंग नहीं कर रहा, ये टोटली रॉ वीडियो है। मैं स्पीड टेस्ट भी मतलब स्पीड इंक्रीज नहीं कर रहा हूँ, ये टोटली नॉर्मल स्पीड में ही चल रहा है। ओके वीडियो। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कर देना, सब्सक्राइब कर देना चैनल को। थैंक यू।